तो हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं हूं आपका अपना दोस्त और होस्ट और आप देख रहे हैं एक्टिव हिडॉक चैनल। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं एक पीसी बिल्डअप के बारे में बात करने वाला हूं कि एक बजट गेमिंग और बजट एडिटिंग पीसी 50,000 के अंदर कैसे बिल्ड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर पूरा स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूंगा कि इसके अंदर मैंने कौन सा मदरबोर्ड, कौन सा ग्राफिक कार्ड, कौन सा प्रोसेसर, कौन सा रैम और कौन सा कॉम्पोनेंट यूज़ किया जो आपको 50,000 के अंदर एक बेस्ट मीडियम एडिटिंग और आपको एक बजट गेमिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हो। तो बिना टाइम गवाए चलते इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मदरबोर्ड की। तो यहाँ पे मदरबोर्ड में मैंने यहाँ पर लिया है गीगाबाइट का B560M DS3V2। ये काफ़ी बजट के लिए काफ़ी इंक्रेडिबल मदरबोर्ड है जिसके अंदर काफ़ी आपको एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। इस मदरबोर्ड के अंदर आपको इंटेल का 11 और 10 जनरेशन सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो आप समझ ही सकते हो कि जब मैंने अपना मदरबोर्ड ही 11 और 10 जनरेशन सपोर्ट के लिया है तो आई थिंक आपको प्रोसेसर की भी आइडिया हो गया होगा। थोड़ी और इसके अंदर इस मदरबोर्ड की थोड़ी सी और तारीफ करूं तो इसके अंदर आपको डुअल चैनल सपोर्ट मिल जाएगा जिसके अंदर इसमें 4 स्लॉट मिलते हैं, यानी आप 4 रैम स्टिक लगा सकते हैं। इसके अंदर आपको जो रैम का जो सपोर्टिंग मिलेगा, इसके अंदर आपको DDR4 सपोर्ट मिलेगा जो काफ़ी मज़ेदार हो सकता है आपके गेमिंग या फिर एडिटिंग के लिए। और दूसरी जो चीज़ निकल के आती है इसके अंदर आपको PCIe सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा 3rd जनरेशन और 4th जनरेशन का। इसके अलावा आपको इसके अंदर फ्यूजन 2.0 RGB लाइटिंग सपोर्ट भी देखने को मिलेगा जो काफ़ी आपके गेमिंग या फिर आपको जो पीसी है उसको एक यूनिक लुक दे सकता है। फिर जो अगली चीज़ निकल के आती है वो निकल के आती है इसके अंदर हमने कौन सा प्रोसेसर को यूज़ किया है। तो जब मैं इस पीसी को बिल्ड कर रहा था तो मेरे दिमाग में 2 चीज़ चल रही थी, AMD Ryzen मुझे 15,000 के बीच में उस अपने प्रोसेसर को फिट करना था, उससे कम का भी मेरा बजट था। तो उस दौरान मेरे जहन में आया कि ना इंटेल पे शिफ्ट किया जाए। इसके अंदर मैंने इंटेल का i5 11 जनरेशन यूज़ किया जिसका मॉडल नंबर है आई थिंक i5 11400F मे बी, जिसमें आपको ग्राफिक कार्ड सपोर्ट मिलता है। तो इसके अंदर आपको मिलेंगे टोटल 6 कोर 12 थ्रेड और इसके साथ जो प्रोसेसर की जो अगर मैं बोलूँ तो बेसिक जो इसकी फ्रीक्वेंसी है वो है 2.6 गीगाहर्ट्ज और ये मैक्स जो जाता है वो जाता है 4.40 मेगाहर्ट्ज तक। इसका जो अपना बूस्ट है प्रोसेसर का फ्रीक्वेंसी वो जाता है 4.40 मेगाहर्ट्ज तक चला जाता है। उसके अंदर मैं बात करूँ कैचे की तो यहाँ पर इसके अंदर आपको 12 MB का कैचे देखने को मिल जाएगा। इसके साथ इसके अंदर आपको मेमोरी जो सपोर्ट टाइप मिलेगा वो मिलेगा DDR4 3200 गीगाहर्ट्ज 3200 गीगाहर्ट्ज का सपोर्ट है इसके अंदर। और इसके अंदर जब मैं इस पीसी को बिल्ड कर रहा था तो मेरे जहन में 2 चीज़ें थी कि मैं 11 जनरेशन जो लूँ। 11 जनरेशन जो बेसिकली वो 2021 का मॉडल है, जो 12 जनरेशन है वो बेसिकली 2022 का मॉडल है। दोनों में क्या बोलते हैं थ्रेड और कोर्स जो है वो सेम है। इसके अलावा जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो 12 जनरेशन के अंदर 2.5 है और इसके अंदर 11 जनरेशन के अंदर 2.6 है। लेकिन जो इसके अंदर जो कैचे MB है वो 12 जनरेशन के अंदर ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो आपके बजट के हिसाब से ज़्यादा रेंज में फ़र्क नहीं है, ऑलमोस्ट 5 से 7 हज़ार रुपये का दोनों के अंदर फ़र्क है। लेकिन परफॉर्मेंस में आपको कोई 19-20 देखने को भी नहीं मिलेगा। तो अगर आपका पीसी अगर आपका बजट 60 तक जाता है तो मैं तो बोलूँगा आप बेफिक्र होकर 12 जनरेशन चूज़ किए। लेकिन अगर आपको बजट आपको 50 के तक ही रखना है तो आप 11 जनरेशन पर शिफ्ट हो सकते हैं। तो अगली चीज़ निकल के आती है रैम के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर रैम मैंने यूज़ किया है कॉर्सर का वेगरेंस 8GB रैम DDR4 32 गीगाहर्ट्ज। जब भी आप सबसे मैं तो बोलूँगा गेमिंग और एडिटिंग के लिए सबसे बेस्ट और अपना बजट रैम है अपना ये कॉर्सर का। इसके अलावा आपको और मार्केट में और चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, लेकिन कॉर्सर का मैं अपने सेटिस्फेक्शन की वजह से ही लिया है, बेस्ट रैम है मेरे हिसाब से। आप जो चाहे आप शिफ्ट कर सकते हो, आपके ऊपर है।
लेकिन कोर्सर का रैम सबसे बढ़िया है, तो मेरे लिए से मैंने इसमें यूज़ की ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो अभी मैंने सिंगल स्टिक पर ही रखा है। इसके बाद मैं जैसे जैसे अपने पीसी को अपग्रेड करूँगा तो मैं इसके अंदर आपको देखो मदरबोर्ड के अंदर मेरे पास 4 स्लॉट है, तो मेरा फर्स्ट स्लॉट जो है वो बेसिकली 8 GB का हो गया। अब अगर मुझे फ्यूचर में इस पर अपने को रैम को इंक्रीज़ करना है तो मैं बेसिकली और स्टिक को ऐड कर सकता हूँ। तो इसीलिए मेरा जो मदरबोर्ड जो था वो लेने का ये वाला रीज़न ये था कि इसके अंदर मुझे 4 स्लॉट मिलते हैं, क्योंकि मुझे फ्यूचर में अगर मुझे अपने रैम को इंक्रीज़ करना है तो मैं 4 स्लॉट को पूरा यूज़ कर सकूँ। ठीक है, अगली चीज़ निकल के आती है SSD। या SSD की बात करूँ तो SSD बेसिकली आपको थोड़ा सा परफॉर्मेंस में थोड़ा सा बूस्ट दे देता है। अगर मैं बात करूँ जैसे आपको विंडोज़ के बूटअप टाइम हो गया कुछ, अगर आप सॉफ्टवेयर वगैरह यूज़ कर रहे हो तो SSD आप काफ़ी यूज़फुल यूज़ कर सकते हो। अगर मैं SSD में यहाँ पर मैंने यूज़ किया है साटा का अपना क्या बोलते हैं गीगाबाइट का 240 GB का, आप 500 पे भी जा सकते हैं। अगर आपका उसका लो है तो 120 भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन 240 बहुत ही इनफ है और बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएगा और काफ़ी नॉर्मल रेट में मिल जाएगा। तो मैं तो बोलूँगा आप गीगाबाइट का 240 GB वाला लेंगे तो काफ़ी बेस्ट हो जाएगा आपके लिए। तो दोस्तों अगली चीज़ निकल के आती है कि यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई के लिए कौन सा ब्रांड चूज़ किया। तो पावर सप्लाई की बात करते हैं, मैंने चूज़ किया कूलर मास्टर का MWE650 ब्राउन्स V2, जिसके अंदर आपको 8 पल्स ब्राउन्स एफिशिएंसी देखने को मिल जाएगी और इसके अंदर आपको 5 साल की वारंटी मिलती है। ऑलमोस्ट आपको मार्केट में शायद 5 से 6 हज़ार को देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी एक बजट के हिसाब से मैंने इसको रखा है। आप अगर चाहो, आपका अगर बजट कम है तो आप 600 पे और 500 पे भी शिफ्ट हो सकते हो, अगर आपका बजट थोड़ा सा और 50 हज़ार के अंदर रखना चाहते हो। तो बेसिकली मैंने जानबूझ के 350 रखा है कि अगर मुझे फ्यूचर में अगर कभी कुछ चीज़ें करनी रही तो मैं ये मेरे काम आ जाएगा। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ निकल के आती है कि ग्राफिक कार्ड इसके अंदर मैंने कौन सा यूज़ किया। ग्राफिक कार्ड सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो ग्राफिक कार्ड की बात करूँ तो अगर मैंने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है आसूस का 6050 4GB OC एडिशन, और ज़बरदस्त ग्राफिक कार्ड है बजट गेमिंग बजट एडिटिंग के लिए। तो उस टाइम पे मुझे मार्केट में ये मिल गया था 19 से 20 हज़ार, आई थिंक 6-7 महीना पहले की बात है। तो ये मुझे मार्केट में ऑलमोस्ट ऑनलाइन आप देखोगे तो ऑनलाइन महंगा है, ऑफलाइन आपको एक चीज़ सस्ती मिल जाएगी। तो इसके अंदर आपको 4 GB का मेरा ग्राफिक कार्ड है, जिसके अंदर आपको DDR5 देखने को मिलेगा। तो अगर आप चाहते हो DDR6 भी ले सकते हो, थोड़ा सा बजट ऊपर नीचे होता है, और बाकी आप 6050 बेस्ट है। चूना बहुत लगाएंगे दुकान पर आपको। तो इसका एक जो स्कैम वाला वीडियो है तो मैं आपको बताऊंगा एक नई वीडियो में, इसका पर्टिकुलर एक नया वीडियो बना रहा हूँ स्कैम का, किस तरीके से आपके साथ स्कैम किया जाता है। तो वो सब बातचीतें बाद में करेंगे, अभी मैं फिलहाल इस टॉपिक पर बताता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों कैबिनेट की बात की जाए तो कैबिनेट के लिए यहाँ मैंने यूज़ किया है गैलेक्सी का रिवॉल्यूशन 5, जिसके अंदर काफ़ी आपको 4 RGB फैन इनबिल्ट देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर आपको काफ़ी आपके अंदर जो सिस्टम है उसको कूल रखने की कोशिश करेंगे। उसके साथ आपको चारों जो चीज़ें आपको RGB देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से आपके PC को एक अलग ही लुक मिल जाता है। उसके साथ साथ इसके अंदर आपको दो USB 2.0 सपोर्ट मिलता है और एक USB 3.0। उसके साथ आपको एक माइक्रोफोन, ईयरफोन, और उसके साथ आपको क्या बोलते हैं एक इलेक्ट्रॉनिक डस्ट रजिस्टर भी मिलता है, जिसके अंदर काफ़ी हेल्प करता है आपके PC को अंदर से जो भी आपकी जो डस्ट है उसको रोकने के लिए। तो बेस्ट बजट आपको आई थिंक मार्केट में 2 से 3 हज़ार के रेंज में मिल जाएगा। तो काफ़ी बजट है। एक अगर आपका बजट 50 हज़ार के अंदर है तो आप ये बेहतरीन सा एक क्या बोलते हैं कैबिनेट ले सकते हो।